हेलो दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त ठीक होंगे। मेरे चैनल पर सब दोस्तों को मोस्ट वेलकम। तो आज हम आपको व्हाइटनिंग ब्लीच के बारे में बताने जा रहे हैं। काफ़ी सारे व्यूवर्स ने मुझे बोला था कि भाई आप ब्लीच के बारे में बताते हैं लेकिन आपने लाइव नहीं करके दिखाया। तो आज हम आपको लाइव ब्लीच बनाकर भी दिखाएंगे, इसमें क्या क्या चीज़ ऐड करनी है वो भी दिखाएंगे। ब्लीच ऐसी है जो आपने पहले यूज़ भी की होगी, लेकिन जिस तरीके से हम बताएँगे इस तरीके से शायद आपने यूज़ की हो, लेकिन जिस तरीके से हम आपको बताएँगे आज बहुत ही अच्छा तरीका बताएँगे। इस तरीके से आपने इस ब्लीच को यूज़ करना है। तो ये ब्लीच ऐसी है, मार्केट में हर शॉप पर अवेलेबल है। पार्ले वालों की ये हमारे पास ब्लीच है, ठीक है। ये आपको 50 का साशे हर शॉप से मिलता है। इसमें जो जो चीज़ें ऐड होंगी हम आपको बताएंगे। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, वीडियो कटिंग ना कीजिएगा। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। चलिए It don't matter where we go, it don't matter if we lose it all. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter if we fall down into the darkest place we know. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you. Everything will be alright. Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter what we say, it don't matter how we make things right. Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you. तो ये दोस्तों हमने अप्लाई कर लिया ब्लीच। तो अब हम जो है पाँच मिनट वेट करेंगे। तो मिलते हैं 5 मिनट के बाद स्टॉप कर देंगे। दोस्तों 5 मिनट तकरीबन हमें हो गए हैं। 5 मिनट के बाद हम दोबारा मिल रहे हैं। तो ये देखें ब्लीच अब ड्राई हो गया है। अब अक्सर लोग ब्लीच जब यूज़ करते हैं तो फ़ौरन उसको वॉश कर देते हैं। इसको वॉश इस तरीके से नहीं करना। ये देखिए मैं आपके सामने बिल्कुल हल्का हाथ रख के हमें इसका मसाज करना है। 5-10 मिनट का मसाज करना है, ठीक है। मसाज करने के बाद 5 मिनट बाद इसको वॉश कर लेना है। It don't matter where we go, it don't matter if we lose it all. 'Cause when I'm with you,
आपके सामने है, बिल्कुल क्लियर रिज़ल्ट है। मुझे तो रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगा है, ब्लीच बहुत अच्छी लगी है जिस तरीके से मैंने यूज़ की है। इसी तरीके से आप भी ये ब्लीच जो है ना यूज़ कीजिएगा, इंशाल्लाह फ़र्क आपको वज़न नज़र आएगा। ये देख लें, फ़र्क बिल्कुल क्लियर है। किसी भी फंक्शन में जाने से आधा घंटा पहले आप इसी तरीके से ब्लीच यूज़ कीजिएगा। आपका चेहरा ब्राइट भी करेगा, ग्लो भी करेगा और आपका जो मेकअप की लुक है वो भी बहुत अच्छी आएगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा किसी किस्म की कोई मालूमात मुझसे लेना चाहें तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। शुक्रिया।